ये रोड़ी फैलाने का तरीका है। मशीन से रोड़ी आ रही है, रोड़ी फैलाते हैं। ये देख लो, एक लेवल कर रहे हैं इसे। 45 से लेवल करते हैं। ये आ गई है मशीन, माल लेके आ गई रोड़ी। माल फैला रहा है, एक आदमी कर रहा है, 5 आदमी का काम कर रहा है। रोड़ी डालने वाले काम से।